आया दुनिया का सबसे सस्ता 4G स्मार्टफोन। जाने क्या है इस फोन में खास। दुनिया का सबसे सस्ता 4G स्मार्टफोन कागबी वन पेश किया है। इस फोन की कीमत 3000 रुपये तक हो सकती है। नई दिल्ली। चीन की कंपनी कागबी मोबाइल ने दुनिया का सबसे सस्ता 4G स्मार्टफोन कागबी वन पेश किया है। इस फोन की कीमत 3000 रुपये तक हो सकती है। इससे पहले भारत में रिलायंस लाइफ, फ्रीडम 251 और डोक कोसेक्स एक स्मार्टफोन सस्ती कीमत में लॉन्च किए गए, लेकिन फ्रीडम 251 और डोको सेक्स से लोगों को काफी निराशा मिली। वहीं लाइव ब्रांड के सस्ते 4G स्मार्टफोन लॉन्च किए गए, जिनकी कीमत 2999 से कम शुरू है। किन खबरों की माने तो कागबी वन के फीचर्स लाइव फोन से काफी बेहतर है। इस फोन में VoLTE के साथ जो फीचर्स दिए गए हैं वो 6000 रुपये से 8000 रुपये के रेंज वाले फोन में देखने को मिलते हैं। आपको बता दें कि भारत में इस कीमत में 3G फोन उपलब्ध हैं। कागबी वन के फीचर्स। फोनरीडर की खबर के मुताबिक यह मेटेलिक बॉडी से बनाया गया है। इसमें 5 इंच का IPS HD डिस्प्ले दिया गया है, जिस पर 2.5D गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन दिया गया है। कागबी वन मीडियाटेक MT6580A प्रोसेसर और 1 GB रैम से लैस है। इसमें 8 GB की इंटरनल मेमोरी दी गई है। यह Android 6.0 मार्शमैलो पर काम करते हैं। इसमें 2200 mAh की बैटरी दी गई है। फोटोग्राफी के लिए इसमें 8 MP का रियर और 5 MP का फ्रंट कैमरा दिया गया है। कनेक्टिविटी के लिए इसमें माइक्रो USB पोर्ट जैसे फीचर्स दिए गए हैं। वहीं कागबी 2 स्मार्टफोन की भी कुछ स्पेसिफिकेशंस लीक हुई हैं। यह कागबी वन से अपग्रेडेड है। इसमें 5.